एक ही स्ट्रीट व्यू है, उसे ही देख लेते हैं क्या निकलता है, यहाँ पे क्या मिलता है देखने को। यहाँ पे पेड़ वगैरह सब दिख जाता है। और ये क्या, ये तो एक नाव है, बोट लग रहा है। हाँ हाँ बिल्कुल यही है। अरे ये तो बहुत लंबा बोट है, लगता है ये बोट यहाँ घुमाता वुमाता होगा लोगों को, और जंगल दिखाता होगा, पूरे जंगल दिखाता होगा लोगों को। और ये न जाने लाल लाल क्या है, क्या है ये लाल लाल, पता नहीं, फूल तो नहीं लग रहा। अब आगे बढ़ते हैं और देखो अभी यहाँ सामने एक घर दिख जाता है, मतलब कोई रहता भी है इस जंगल में भी, कोई रहता है। सामान वामान कहाँ से लाता होगा वो बंदा, न जाने कहाँ से लाता होगा। ये लकड़ी यहाँ पे पेड़ पानी में फेंकी पड़ी है। और देखो यहाँ पे आगे एक और नाव है, बिल्कुल एक और बोट है, दो दो बोट है, दोनों बोट घूमते हैं, पूरे जंगल घुमाते हैं। अब देखो कोई और स्ट्रीट व्यू तो यहाँ पे था नहीं, तुम्हारे भाई को कुछ खास स्ट्रीट व्यू मिला नहीं, तो और आसपास देखते हैं, क्या पता और कोई स्ट्रीट व्यू मिल जाए। देखते हैं मिलता है या नहीं। फुल वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। और ये क्यों मिल रहा है पता नहीं। बाय बाय।